بأول من عصاك فتبت علي وتعرض لمعروفك فجدت علي يا مجيب المضطر يا كاشف أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم استخارہ اور وظائف کا پروگرام لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اس پروگرام میں ہم سب سے پہلے قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں ترجمہ اور تھوڑی سی تشریح پھر آپ کی لائیو کال لیں گے اب اس پروگرام کا آغاز کر رہے ہیں قرآن پاک کی تلاوت سے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباطا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وعنابا
وكواعب ترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن وما بينهما الرحمن الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا صدق الله العلي العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. مولانا صاحب سے بات کروا دیجیے. جی آپ کی بات ہو رہی ہے. جی السلام علیکم مولانا صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک استخارہ کرانا ہے اپنی بچی کے لیے, ایک رشتہ ہے. جی جی. تو اس کے لیے. اچھا نیت کر. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. جی اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم انی محمد وعلى محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. بہت اچھا ہے. اچھا جی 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 بس تھوڑا مولانا صاحب صحیح ہے کیونکہ وہ تھوڑا سا بچہ ضدی طبیعت کا لگتا ہے. بھائی استخارہ اچھا ہے, انشاءاللہ آپ صدقہ دیں اور بات کریں, انشاءاللہ ٹھیک ہوگا. جی جی. اچھا جی جی. شکریہ. جی جی. اللہ حافظ. سورہ نبا کی تلاوت کی ہے اور اس کا ترجمہ یہ ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں کہ جو نہایت ہی مہربان اور رحم کرنے والا ہے. عما یتساءلون, لوگ کس کی نسبت ایک دوسرے سے سوال کرتے ہیں کہ اس خبر عظیم کی نسبت. الذی ہم فیہ مختلفون, کہ جس کے بارے میں وہ اختلاف کرنے والے ہیں. کلا سیعلمون, حق یہ ہے کہ عنقریب وہ جان لیں گے. ثم کلا سیعلمون, پھر حق یہ ہے کہ عنقریب وہ جان لیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی وعلیکم السلام. جی فرمائیے. مولوی صاحب بیٹھے میں استخارہ فون ہے. جی کس مقصد واسطے؟ جی بس کوئی پریشانی ہے اس واسطے. کیا پریشانی ہے؟ بس دس نہیں سکتے. اچھا ٹھیک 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 ہے. ہاں نیت کر. اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد. اللہم نیت کر.
ठीक है, इस्तखार है इंशाल्लाह, अल्लाह रहम करेगा, परेशानी दूर हो जाएगी। जी ठीक है, जी बहुत ठीक, मेहरबानी मौलवी साहब, जी ठीक, बहुत अल्लाह मेहरबानी। ओके, अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम, ये रिश्ते के वालेकुम सिलसिले में सलाम। आना साहब, मैं नियत करती हूँ, इस्तखारा कर दें प्लीज़। अच्छा, नियत कर। अल्लाहुम्मा सल्ला मुहम्मद। बहुत अच्छा है, इस्तखारा ठीक है, अच्छा है। अच्छा जी, शुक्रिया, जी जी डॉक्टर। अलम नजअलिल अर्ध मिहादा, क्या हमने ज़मीन को फर्श नहीं बनाया, वल जिबाल औतादा, और पहाड़ों को मेखे नहीं बनाया, व खलकनाकुम अजवाजा, और तुमको जोड़े जोड़े पैदा किया, वजअलना नौमकुम सुबाता, और तुम्हारी नींद को थकान दूर करने वाला मुकर्रर किया, वजअलना लैल लिबासा, और हमने रात को पर्दा पोश बनाया, वजअलना नहार माशा, और हमने दिन को रोज़ी कमाने का वक्त मुकर्रर किया, व बनैना फ़ौक़कुम सबअन शिदादा, और हमने तुम्हारे ऊपर सात आसमान मजबूत कर दिए, व जअलना सिराजम वहाजा, और हमने एक रोशन चराग मुकर्रर किया है, وَأَنزَلْنَا مِنَ الْمُعْصِرَاتِ مَاءً ثَجَّاجًا, اور ہم نے بدلیوں سے موسلا دھار پانی اتارا, لِنُخْرِجَ بِهِ حَبًّا وَنَبَاتًا, تاکہ ہم اس کے ذریعے سے دانے اور گھاس, وَجَنَّاتٍ أَلْفَافًا, اور درخت بھرے ہوئے باغ پیدا کریں گے کر دیں, اِنَّا يَوْمَ الْفَصْلِ كَانَ مِيقَاتًا, بے شک فیصلے کا ایک وقت معین ہے, يَوْمَ يُنفَخُ فِي السُّورِ فَتَأْتُونَ أَفْوَاجًا, جس دن سور پھونکا جائے گا, پھر تم گروہ کے گروہ ہو کر آ جاؤ گے, وَفُتِحَتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ أَبْوَابًا, اور آسمان کھول دیا جائے گا تو اس میں دروازے ہو جائیں گے, وَسُيِّرَتِ الْجِبَالُ فَكَانَتْ سَرَابًا, اور پہاڑ چلائے جائیں گے تو وہ چمکتا ہوا ریت ہو جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی وعلیکم السلام مولانا صاحب، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ٹھیک ہے الحمدللہ۔ اچھا مولانا صاحب، میں نے نیت کر لی ہے استخارہ، پلیز ذرا کرنا۔ اچھا، اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہاں، بہت اچھا ہے استخارہ، اچھا استخارہ، اچھا ہے۔ ہیلو، جی استخارہ اچھا ہے، ٹھیک ہے الحمدللہ۔ جی بہت شکریہ، جی بہت شکریہ، بہت جی
अच्छा इस्तखारा, अच्छा है, इसमें नेकी है, भलाई है और नफ़ा है। अच्छा है, अल्लाह पे तवक्कल करें और इंशाल्लाह जो नियत की है उसे शुरू करें। अल्लाह हाफिज़। इन जहन्नम कानत मिरसादा, बेशक जहन्नम घात की जगह और सरकशों के रहने का मकाम है। लित्तागीन मआबा, लाबिथीन फिया अहकाबा, जिसमें वो मुद्दतों रहेंगे। ला यदूकून फिया बर्दम वला शराबा, न उसमें ठंडे पानी का मज़ा चखेंगे और ना सिवाय गर्म पानी और बहती हुई पीप के किसी और पीने की चीज़ का। उनके अकायद व अमाल का यह पूरा पूरा बदला होगा। इल्ला हमीमा व गस्साका जज़ा अम विफाका, इन्नहुम कानू ला यरजून हिसाबा, बेशक वो हिसाब व किताब की उम्मीद न रखते थे। वकज़्ज़बू भी आयातिना किज़्ज़ाबा, और हमारी निशानियों को बहुत कुछ झुठलाया करते थे। वकुल्ला शैइन अहसैनाहु किताबा, और हमने लिख लिख कर हर चीज़ को शुमार कर लिया है। फ़ज़ूक़ू फ़लन नज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा, लिहाजा हमें कहेंगे कि चखो कि हम सिवाय अजाब के तुम्हारे लिए और कुछ न बढ़ाएंगे। इन्ना लिल्मुत्तकीन मफाजा, बेशक परहेजगारों के लिए कामयाबी है। हदाइक व अनाबा, यानी बागात और अंगूर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम जी मौलाना साहब, मैं सॉरी जरा दोबारा फिर हाजिर हुआ। अच्छा मौलाना साहब, मैंने एक पूछना था, हमने ना एक मकान के लिए हमने एक काम शुरू किया है तो उस हवाले से इस्तखारा करवाना था। मतलब कि हम चाहते हैं कि वो हमारा हमारे हक में आ जाएगा या नहीं आएगा, उस हवाले से अगर कुछ वजायफ है तो वो बता दें, नहीं तो फिर उसका आप इस्तखारा करके बता दें कि हमारे हक में वो आ जाएगा फैसला या जो भी है। ठीक है, नियत कर लेके जो हमने नियत की है कि वो हमारे हक में मकान होगा तो उसकी नियत कर ले। जी जी, मैं नियत कर लेता हूँ, फोन बंद कर देता हूँ, फिर मैं टीवी पे आपको सुनता हूँ। अच्छा ठीक है, अल्लाह सल्लम। इस्तखारा ठीक नहीं है तो आप पढ़ते रहें, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह, ला इलाहा इल्ला अंता सुभानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अस्सलामु अलैकुम। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी मौलाना, मैंने अभी इस्तखारा तो नहीं निकलवाना, मुझे सिर्फ थोड़ी सी इंफॉर्मेशन चाहिए थी। जी जी, वो ये थी कि आप इस वक्त जब इस्तखारा निकालते हैं तो दो कुतब है जो कि जिनसे आप इस्तफादा कर रहे हैं। जी जी। एक आप मुझे काइंडली, अगर आप देखने वालों को अगर ये बता दें कि वो कुतब कौन सी है, एक कुरान है या कैसे आप आयत पढ़ते हैं और आयत पढ़ने के बाद किसी दूसरे कुतब से भी किताब से, मेरा ख्याल में आप उसके चेक कर रहे हैं कि क्या है, इसकी इंफॉर्मेशन देते हैं प्लीज। जी वो ये है, ये जो आयत निकालते हैं उसी आयत के बारे में तीन किस्म के जवाब हैं। एक मसलन आम जो काम करते हैं, और एक एक कारोबार के लिए मामले के लिए है, और एक शादी के लिए है। यानी तीन, एक आयत के तीन जवाब हैं।
तो सही है। वो बताते हैं। तो आप एक कुरान को ओपन करते हैं और दूसरी भी किताब कौन सी है? वो दूसरी किताब है, उसी का तर्जुमा ही है उस कुरान का तर्जुमा है? जी, कुरान के तर जो आयत है ना, जो जी, निकालते हैं उसी सफ़े की आयत नंबर है, और उसका इस्तखारा और राह निजात है, वो उसके कुरान से इस्तखारा की जो आयत है उसी से वो निकाल तर उसी का तर्जुमा है उस तरह। इसका मतलब है आपके पास एक कुरान अरबी में है और एक उर्दू में है, कैसा है? अच्छा, हाँ, ऐसे ऐसे ही समझें, तर्जुमा। क्योंकि मैं सिर्फ ये चाह रहा था, बुरा ना मनाइएगा, नहीं नहीं मुझे नहीं सिर्फ नहीं क्या अगर कारीन को एक ये कुतुब मिल जाए और लेट्स सपोज अगर मैं खुद से ये सहारा निकालना चाहूँ, हाँ वैसे वो तो अभी मेरे जहन में कोई ऐसी चीज नहीं है, लेकिन अगर जी मेरे जहन में कभी आए और आपका प्रोग्राम ना हो और मैं सहारा खुद से निकालना चाहूँ तो मैं इन इन दो कुतब को कैसे, कुरान को तो ऑफकोर्स हमारे घर में है, हम पढ़ते भी हैं, लेकिन जी दूसरी किताब को हम कैसे हासिल कर सकते हैं ताकि हम उसको भी वो देख के उसे इस्तेमाल हासिल कर सकें? ईरान में छपी है, उसका नाम है इस्तखारा और राह निजात। और इस्तखारा राह निजात, जी, और ये कहाँ पे छपी है, कहाँ की पब्लिकेशन है? ईरान से, फारसी में। ईरान, ईरान की, जी, फारसी में। फारसी में? अच्छा, जी इस्तखारा राह निजात। जी जी चलिए, बहुत शुक्रिया, थैंक यू जी वेरी मच, अल्लाह बोलिए। हाफिज़। इन्ना लिल मुत्तकीन मफाज़ा हदाइक व अनाबा व कवाइबा अतराबा व कासन दिहाका। बेशक परहेजगारों के लिए कामयाबी यानी बागात और अंगूर और नौखेज, हमसिन औरतें और छलकता हुआ प्याला। ला यस्मऊना फ़ीहा लगवा वला किदाबा। उन जन्नतों में ना कोई बेहुदा बात सुनेंगे और ना कोई झूठ। जज़ाअ मिन रब्बिका अतान हिसाबा। ये तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से बदला होगा और पूरा पूरा अतिया। रब्बिस समावाति वल अर्ध वमा बैनहुमा रहमाने ला यमलिकून मिन्हु खिताबा। और जो कुछ इन दोनों के माबैन है उसके मालिक खुदा रहमान की तरफ से कि जिससे वो बात न कर सकेंगे। यौम यकूम रूह वल मलाइकतु सफ्फन ला यतकल्लमून इल्ला मन अज़्ज़न लहुर रहमान व क़ाल सवाबा। और उस दिन जिस दिन रूह जो फरिश्तों से बढ़कर है और फरिश्ते सफ बे सफ खड़े होंगे मगर बात न करते होंगे सिवाय उसके कि जिसे खुदाए रहमान ने इजाज़त दी हो, और वो भी ठीक ठीक रहेगा। ज़ालिकल यौमुल हक़ फमन शाअ अत्तख़ज़ इला रब्बिही मआबा। ये दिन बरहक है, अब जो चाहे अपने परवरदिगार के पास से ठिकाना बनाए। इन्ना अंज़रनाकुम अज़ाबन क़रीबा यौम यंज़ुरुल मरउ मा क़द्दमत यदाहु व यकूलुल काफिरु या लैतनी कुंतु तुराबा। बेशक हमने तुमको करीब आने वाले अज़ाब से डराया, उस दिन के अज़ाब से कि जिस दिन आदमी वो कुछ देख लेगा कि जो कुछ उसके हाथों पहले हो चुका है, और काफर ये कहेगा व यकूलुल काफिरो या लैतनी कुंतु तुराबा। और काफर ये कहेगा कि काश आज मैं मिट्टी होता। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम जी, मैंने दो सुखारे दिखाने हैं। किस मकसद के लिए? मैं अपने कैसे दिन में बताना चाहती हूँ अच्छा टेलीविजन के ऊपर, तो ठीक है, मैं नियत नियत कर लेती हूँ दिल में, तो एक पहले की कर लेती हूँ। जी, ठीक है ठीक है। अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा इन्नी तुअल्लाहु Thank you.
पहले ठीक नहीं है जी जी اللهم صل على محمد जी जी हाँ जी अच्छा एक और दीजिए प्लीज अच्छा اللهم صل على محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام علیکم نام صاحب میں ایک استخارہ کرانا سی چھوٹا جہا ایک نہیں کس مقصد واسطے اے ویزے دے سلسلے وچ کیا ویزے اے ویزے نو کیا ویزا جمع کرایا یا کرانا ہے کرایا ہوا جی ہاں تو اس کے لیے آپ پڑھیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین استخارے کی اس کے لیے تو نہیں ہے یا کوئی نئے پیپر جمع کرانے ہو تو پھر نئے پیپر جمع ہاں ٹھیک اللہ ٹھیک ہے اچھا ان شاء اللہ مہربانی جی جی ہاں جی ٹھیک ہے اللہ حافظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کال میرے خیال میں ڈراپ ہو گئی دوبارہ کال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام مولانا صاحب میں نے نا ابھی مکان کے لیے کونسل کے گھر کے لیے اپلائی کرنا ہے ابھی میں نے کیا نہیں ہے تو میں اس کے بارے میں پتہ کرنا چاہتی ہوں کہ میں کیا وہ اپلائی کروں تو میرے حق میں ہوگا ہاں ٹھیک ہے کر یا اور اس کے لیے کیا میں وظیفہ کروں اچھا اور پلیز دعا بھی کر دیجیے گا انشاءاللہ اللهم صل على استخارہ اچھا ہے انشاءاللہ آپ اپلائی کر دیں تو آپ کے حق میں ہوگا انشاءاللہ ٹھیک ہے استخارہ تو ہم نے اس کا ترجمہ کیا آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے سورہ نبا کا عما یتساءلون عن النبا العظیم اصول کافی میں ہے کہ حضرت امام محمد باقر علیہ الصلاۃ والسلام سے اس آیت کی تفسیر پوچھی گئی تو حضرت نے فرمایا کہ یہ حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی شان میں ہے اور جناب امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام یہ فرمایا کرتے تھے کہ خداوند متعال کی کوئی نشانی مجھ سے بڑھ کر اور نہ اس سے کوئی چیز مجھ سے زیادہ عظیم ہے یعنی خبر
अज़ीम जो हैं वो हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं। हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रिवायत है कि फरमाते हैं कि मैंने अपने अबाउ अजदाद के ख़ुद जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये मनकूल है कि जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने हज़रत अली मुर्तज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये फरमाया कि या अली, तुम हुज्जत खुदा हो, तुम इल्म के दरवाज़े हो और तुम खुदा तक पहुँचने का रास्ता हो, तुम खबर बुज़ुर्ग हो, खबर अजीम हो, तुम सिरात मुस्तकीम हो, तुम मसलुल आला हो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातुहु। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातुहु। जी, मैंने इस्तखारा करवाना है। किस मकसद के लिए? मैंने अपना घर लेना है जिसमें रहती हूँ, कौंसल के घर में ले सकते हैं कि नहीं? और अप्लाई करना है मकान? जी, अल्लाह अपना घर जिस घर में मैं रहती हूँ वो ले सकते हैं कि नहीं? हाँ जी, ठीक है। अल्लाह मन खरीदना चाहती हैं। अल्लाह मन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह मन तवाल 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 जी जी ओके जी अल्लाह। वकद्दबु बिआयातिना किद्दाबा। तफसीर मजमुल बयान में है कि जनाब अमीर अल-मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि किद्दाबन, इसे आपने पढ़ा है किद्दाबा, यानी बग़ैर तशदीद के पढ़ा है कि जिसके माना है झूठ, किद्दाबन बजाय तकदीबन के लाया गया है और वो तकदीब में झूठे थे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातुहु। मौलाना साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातुहु। मौलाना साहब, मैं ज़रा अपनी बेटी के बारे में मालूम करना चाह रही थी। वो जी क्या मालूम? ये कि वो काम जो भी शुरू करती है वो उसने मतलब डिग्री हासिल की हुई है मार्केटिंग में, लेकिन जहाँ भी वो काम शुरू करती है वो होता नहीं है और वो काफी परेशान है, बहुत जान तोड़ मेहनत करती है वो। इसके बारे में मुझे इस्तखारा चाहिए कि इसके बारे क्या है, इसके साथ प्रॉब्लम। इसके लिए यही है कि आप ये हर रोज़ अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी वातूबु इलैह इसे ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें और ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन ये पढ़ें तो इंशाल्लाह सदका भी निकालें अगर हदायत। हाँ जी, तो इंशाल्लाह काम जल्दी हो जाएगा अगर हदायत टीवी के। क्योंकि ये 8-10 साल से ज्यादा हो गए इसको डिग्री हासिल किए हुए, लेकिन अभी तक इसका जहाँ भी शुरू करती है काम और एकदम पूरी में ऐसा लगता है जैसे बस होने वाला है और फिर एकदम बंद हो जाता है। इंशाल्लाह इसे पढ़े तो काम हो जाएगा। अगर हदायत टीवी के मेम्बर नहीं है तो मेम्बरशिप ले लें तो इंशाल्लाह आपका काम जो है वो बहुत जल्दी हो जाएगा। हाँ, 14 पाउंड जी इंशाल्लाह। अल्लाह आपकी मुश्किलात आसान फरमाए और हदायत टीवी की मदद भी करे। आमीन जी। ठीक, थैंक्स। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।
जज़ाअ मिन रब्बिका अतान हिसाबा। जनाब अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से एक हदीस से मनकूल है कि जब क़्यामत का दिन होगा तो खुदा वंदे मुताल उनकी खातर से उनकी नेकियों का शुमार फरमाएगा कि हर एक नेकी के बदले में दस गिनने से लेकर 700 गिनने तक अता फरमाएगा। यानी एक नेकी के बदले में 10 और 10 से लेकर 700 तक खुदावंदे आलम उस नेकी का सवाब अता फरमाएगा। और उसी को खुदावंदे मुताल फरमाता है जज़ा अम्मे रब्बे का अतान हिसाबा। और दूसरी जगह फरमाता है उलाइक लहुम जज़ा ज़िफ बिमा अमलू। तफसीर कुमी में है कि रूह क्या है, एक फरिश्ता है जो अज़मत में जिब्राइल और मिकाईल से भी बड़ा है। वो जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के साथ रहता था और बाद में हज़रत के अम्मे अलैहिस्सलाम के साथ रहता है। मन आज़िना लहुर रहमान वक़ाला सवाबा। काफ़ी में है कि जनाब हज़रत इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ये मनकूल है कि वल्लाह वो हम हैं कि जिनको क़्यामत के दिन बोलने का एजन दिया जाएगा और हम ही वो हैं कि जो ठीक ठीक बोलेंगे। किसी ने अर्ज किया कि आप हजरात कलाम करेंगे तो क्या फरमाएंगे। फरमाया पहले अपने परवरदिगार की तारीफ बयान करेंगे, फिर अपने नबी हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम पर दुरूद भेजेंगे और अपने शियों की शफ़ात करेंगे और खुदावंद मुताल हमारी शफ़ात को रद्द न फरमाएगा। तो ये इस सूरह नबा का तर्जमा और इसकी थोड़ी सी तशरीह थी। इस सूरह नबा में चंद मौजूआत हैं। पहला हिस्सा जो है कि इस सूरह की इब्तदा में एक अजीम हादसा यानी रोज़े क़्यामत के बारे में सवाल किया जाएगा, उसके बारे में इसकी तफसील है। दूसरा हिस्सा इसमें यह है कि खुदा के बाज़ाहिर आसमान और ज़मीन, इंसानों की ज़िंदगी के चांद नमूने और उसके साथ अपने लुत्फ़ो करम को मआद व क़्यामत के इम्कान की दलील के उनवान से बयान करता है। तीसरे हिस्से में क़्यामत के आगाज़ की कुछ निशानियां हैं। और चौथे हिस्से में सरकशी करने वालों पर नाजल होने वाले अज़ाब का एक रुख पेश करता है। और पांचवा हिस्सा, इस हिस्से में जन्नत की तशवीक दिलाने वाली नेमतों की तशरीह करता है। और छठा हिस्सा आखिर में अजाब करीब के सिलसिले में शदीद खौफ और काफरों की अलमनाक सरनविश्त के ज़िक्र पर ख़त्म होता है। मुख्तसर यह है कि सूरह के बाज तालीमी उमूर ये हैं कि ये हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलायत और इंसान को नेमतों पर मुतनब्बे करता है। क़्यामत के अलामात हैं, जहन्नम का ज़िक्र है, बहिश्त के दरजात हैं, ये इस सूरह में ज़िक्र हैं। तरतीब के लिहाज से ये सूरह जमावरी के लिहाज से ये 27वां सूरह है कि जो सूरह मुरसलात
کے بعد اور سورہ نازعات سے پہلے موجود ہے. ترتیب نزول کے لحاظ سے یہ 69 سورہ ہے. یہ سورہ معارج کے بعد اور سورہ نازعات سے پہلے مکہ میں نازل ہوا ہے. اس سورہ کو سورہ نبا کیوں کہتے ہیں؟ اس کی وجہ تسمیہ کیا ہے؟ اس سورہ کا نام رکھنے کی وجہ وہ تعبیر ہے کہ جو اس کی دوسری آیت میں ہے. بعض اوقات اسے سورہ عم کا نام بھی دیا جاتا ہے اور یہ اس کی پہلی آیت کی مناسبت سے ہے. اور اسے سورہ تساول، سورہ معصرات اور سورہ عما یتساءلون بھی کہا گیا ہے. نزول اس کا کیا ہے؟ یہ قرآن مجید کے آخری پارہ کی پہلی سورہ ہے. اصولی طور پر مفسرین کے اتفاق رائے کے مطابق یہ مکہ میں نازل ہوا ہے. ان صورتوں میں مسئلہ مبدا و معاد، بشارت و انذار کی گفتگو ہے، اس لیے کہ مکی صورتوں کا یہی مزاج ہے. یہ آیتیں عام طور پر دل دہلانے والے ہیں اور یہ سرکوبی کرنے والے لب و لہجہ رکھتی ہیں، تو ان کا انذار ایسا ہے جو خفتہ دلوں کو بیدار کر دیتا ہے. ان تمام صورتوں کی آیتیں سوائے چند موارد کے اشاروں پر ہیں. اسی وجہ سے ہر قلب آگاہ پر بڑا گہرا اثر ڈالتی ہے، حتیٰ کہ جو ناواقف ہیں انہیں بھی متاثر کرتی ہے. یہ بے روح ڈھانچوں میں جان ڈالتی ہے، غیر متوقع افراد کو عہد کے پورا کرنے کا اور ذمہ داری و جواب دہی کا احساس یہ سورہ بخشتی ہے. یہ اپنا ایک علیحدہ جہان معانی رکھتی ہے. سورہ نبا کے مزاج کی کیفیت ہی اپنی وجاہت کے اعتبار سے پورے پارے کی طرح ہے. یہ سورہ بیدار کرنے والے سوال سے شروع ہوتا ہے اور عبرتناک جملے پر یہ سورہ ختم ہوتا ہے. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو شخص اس سورہ کی تلاوت کرے گا، اسے پڑھے گا، باقاعدگی سے اس کی تلاوت کرے گا سورہ نبا کی، تو اسے انشاءاللہ ایک سال کے اندر اندر خانہ کعبہ کی زیارت نصیب فرماتا ہے. جو اسے اس نیت کے ساتھ پڑھے کہ پروردگار عالم مجھے اپنا گھر دکھائے، خانہ کعبہ کی زیارت ہو، تو وہ اس نیت سے پڑھنا شروع کر دے، تو اسی سال میں پروردگار عالم اسے زیارت نصیب فرمائے گا. جو باقاعدگی سے سورہ نبا کی تلاوت کرے گا اسے انشاءاللہ ایک سال کے اندر اندر خانہ کعبہ کی زیارت نصیب ہوگی. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص اس سورہ نبا کی تلاوت کرے گا اور اسے یاد کرے گا تو قیامت والے دن اس کا صرف سورہ لکھنے کے وقت کے برابر حساب ہوگا، اور یہاں تک کہ وہ جنت میں داخل ہوگا. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جو شخص سورہ نبا کی تلاوت کرے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا صاحب السلام، سر میں استخارہ کرانا سی شادی دے متعلق. اچھا، نیت کر. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم نیت کر.
ठीक नहीं है। ओके थैंक यू जी, मुश्किलात ज़्यादा होंगी इसमें जी, मुश्किलात ज़्यादा आएंगी इसमें, ठीक नहीं है फिलहाल। ओके थैंक यू जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहु। वालेकुम अस्सलाम जी जी। इस्तखारा करवाना किस मकसद के लिए? बेटे की शादी के बाद। अच्छा नियत कर अल्लाह मसल्लम अब तक हो जाएगी। अभी मुश्किलात हैं, अभी ठीक नहीं है, मसाइल हैं कुछ ये, अभी इंतज़ार करें, ठीक नहीं है अभी। उसके लिए पढ़ें ला इलाहा इल्ला अंता सुबहानका इन्नी कुंतु मिनज़्ज़ालिमीन, इसकी तिलावत करें और सूरह अहज़ाब को हर रोज़ पढ़ें तो इंशाल्लाह जल्दी रिश्ते और आ जाएंगे। सूरह अहज़ाब की तिलावत करें, ठीक है। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहु। वालेकुम सलाम सर जी। सर एक इस्तखारा कराना थी शादी के मुतालिक। अच्छा नियत कर अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ठीक नहीं है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहु। अस्सलाम वालेकुम। मैंने मौलाना साहब ने उस दिन 5 क्लास बताए थे पढ़ने के लिए, तो मैंने 3 लिखे थे और 2 मैं भूल गई कि कौन से उन्होंने बताए थे और कितनी बार बताए थे, या गनी हो या बली हो या अली हो, ये उन्होंने बताया था कि ये पढ़ना है। हाँ, या गनी हो किसके लिए? ये था के लिए हाँ, उसके लिए पढ़े या वहाबो या रज़ाको। नहीं, इन्होंने बताया था, मैंने लिखा है या गनी हो या वली हो या अली हो। हाँ वो भी पढ़े, ये भी साथ पढ़ ले। अच्छा कौन सा बताया? या रज़ाको या वहाबो। या वहाबो या वहाब जी जी। उन्होंने बताया तस्बीह इतनी काफी, मतलब इतनी दफा पढ़े 110 मरतब पढ़े, अव्वल आखिर 5 मरतब दुरूद पढ़े। अच्छा, अगर सजदे में पढ़े, सजदे में सजदे शुक्र, जब नमाज पढ़ चुके हों सजदे शुक्र में पढ़े, या वहाबो या वहाबो एक ही सांस में जितना पढ़ सकते हैं पढ़े, तो इंशाल्लाह अल्लाह आपके रिज्क में इजाफा फरमाए। तो ये भी आप जरा पूछिए मुझे मौलाना से, अस्तखारा होगा तो जरा बता दें मुझे, हैं वो जो उन्होंने बताया था उसकी। जी ये मैं मौलाना साहब भी बोल रहा हूँ, बता रहा हूँ आपको। अच्छा जी जी, अल्लाह हाफिज। अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह वबरकातुहु। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह वबरकातुहु जी, फरमाइए। वो मैंने अपने बेटे की शादी के बारे में इस्तखारा करवाना था। अच्छा नियत करना अल्लाह मसल्लम अल्लाहुम्मा नियत।
अच्छा है इस्तखारा इंशा जी, जी ठीक है इस्तखारा हो जाएगी शादी? हाँ इंशाल्लाह हो जाएगी, बात करें उनसे और पढ़ें सूरह अज़ाब को भी पढ़ें। चलिए ठीक है जी, ठीक है, थैंक यू, अल्लाह अल्लाह हाफ़िज़। ठीक है, अल्लाह हाफ़िज़। तो अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन आसान और कम हिसाब होगा उसका कि जो सूरह नबा की तिलावत करेगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम जी, मैं यह पता करना सीखा कि बच्चे नू जॉब हजे तक नहीं मिली जदों दा उन्हें कोर्स किया अगे या डिग्री की थी है। जी जी। ते हुन अगर कोई कोई आवे ऑफर हजे ओनो मुस्तरिद कर देनी चाहिए, किसी होर दा इंतजार करना चाहिए, इस तरह पूछ। अच्छा लो नियत कर लो जेड़ी तुहाडी, अल्लाहुम्मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हां जी कर दा बताला ओनो बेहतर जॉब मिले। अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा नियत। ये ठीक नहीं है अभी, सब्र करें इंशाल्लाह को अच्छी मिल जाएगी और जॉब। अच्छा, उसके लिए पढ़ते रहे या रज़ाक हो या वहाब हो। अच्छा जी, अस्तगफार ज़्यादा बड़ा, अस्तगफरुल्लाह रब्बी वातू बोले अस्तग, इसको कम अज़ कम 700 मरतबा पढ़े हर रोज़, तो इंशाल्लाह जल्दी आपका काम हो जाएगा। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्मी व तूब इलैह, ये 700 बार। हाँ जी जी, नमाज के बाद पढ़ें फिर दुआ करें परवरदिगार आलम से, तो इंशाल्लाह जल्दी आपका काम हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। ठीक, थैंक यू बहुत बहुत। तो इस काल की कोई पैसे भी हैं? हाँ, को आप हिदायत टीवी की आप मदद कर दें। वैसे पता नहीं है कैसे। हाँ, ये इसके ऊपर नंबर आ रहा है, नीचे लिखा हुआ है अकाउंट नंबर, तो उसमें जो आप अगर 14 पाउंड की मंथली इसकी कर लें तो इंशाल्लाह और आपके रिस्क में भी इजाफा होगा होगा और आपके जो मसाइल हैं मुश्किलात हैं वो भी दूर होंगे। हाँ जी, बच्चे के लिए पूछ रही थी, बच्चे को मैं ज़रूर बताऊंगी। तो कौन से मतलब नेशन के लिए? अच्छा, जो रेड में आ रहा था। हाँ जी, नीचे लिखा हुआ अकाउंट नंबर आता है इसमें, वो उसमें। अच्छा जी जी, चलो थैंक यू। हाँ जी, ओके, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। या तो आसान और कम हिसाब हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम से मरवी है कि जो शख्स इस सूरह नबा की तिलावत करेगा उसे याद करेगा और क़यामत वाले दिन उसका सिर्फ सूरह लिखने के वक्त के बराबर का हिसाब होगा, यानी यहाँ तक कि वो जन्नत में दाखिल होगा। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह नबा की तिलावत करेगा क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला उसे ठंडे शरबत से सैराब करेगा, यानी अगर कोई ठंडा पानी पीना चाहता है जन्नत में तो वो सूरह नबा की तिलावत करे और ज़्यादा से ज़्यादा इसकी तिलावत करे, और हर रोज़ अगर कोई मुसलसल लगातार इस नियत से सूरह को पढ़े
کہ پروردگار عالم مجھے بیت اللہ کی زیارت نصیب فرمائے، تو اگر اس نیت سے پڑھتا ہے کہ مجھے اللہ اپنے گھر کی زیارت کرائے، تو اس سورہ نبا کی تلاوت کرے اور اسے پڑھے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے اسے اسی سال اپنے گھر کی زیارت کرائے گا۔ فقر و تنگ دستی کے لیے حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہلو جی، آواز آ رہی ہے، بات کر لیں۔ میرے بیٹے کی شادی کامیاب نہیں ہوتی ہے، اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے آپ پڑھیں سورہ احزاب کو، اس کی تلاوت کریں، اور استغفر اللہ ربی و اتوب الیہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اس کو پڑھیں تو انشاءاللہ آپ کی جو مشکلات ہیں وہ حل ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، تین مرتبہ جو شخص پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کے لیے رحمت کے دروازے کھول دے گا اور فقر کے دروازے بند کر دے گا۔ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین، جو شخص 30 مرتبہ یہ ذکر پڑھے اللہ تعالیٰ اسے غنی کر دے گا اور فقر کو ختم کر دے گا۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، نماز کے بعد 30 مرتبہ اس کو پڑھیں، اول و آخر 5 مرتبہ درود پڑھیں، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ 30 مرتبہ اس کو پڑھے تو اللہ تعالیٰ اسے غنی کر دے گا اور فقر کو ختم کر دے گا۔ اور جو شخص عصر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ یا وہاب پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کے رزق اور کاروبار میں اضافہ فرمائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام، استخارا کرانا ہے۔ یہ کس مقصد کے لیے؟ جائز آ جاتی ہے۔ اچھا، نیت پھر بیٹے نے کہا کروا دو۔ اللہ مسلح محمد، اچھا میں نے یہ سے نیت کر لیتے ہیں، آپ ذرا استخارا کر دیں۔ اچھا یہ آواز کم کریں، ٹی وی اللہ مسلح جی، ٹی وی کی آواز کم کر دیں، اللہ مسلح۔ اچھا چل ٹھیک ہے، اچھا استخارا کر دیں، اوکے اللہ حافظ۔ یہ استخارہ ٹھیک نہیں ہے، یہ استخارہ ٹھیک نہیں ہے۔ تو جو شخص نماز عصر کے بعد 100 مرتبہ یا وہاب پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے رزق اور کاروبار میں اضافہ فرمائے گا۔ اور جو شخص ہر روز 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین پڑھے گا تو خداوند عالم اس کے رزق میں اضافہ فرمائے گا، فقر و فاقہ اس کا دور فرمائے گا۔ تو ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے، ہم دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد، یا میرے اللہ بحق محمد و آل محمد، ہم گناہ گار ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما،
ہمارے والدین کے صغیر و کبیرہ گناہ معاف فرما، جو مومنین و مومنات بیمار ہیں بیمار کربلا کے صدقے انہیں صحت و سلامتی عطا فرما، جو حضرات ہدایت ٹی وی کی مدد کرتے ہیں یا اللہ ان کے گھروں میں خیر و برکت نازل فرما، ان کے رزق و روزی میں اضافہ فرما، ان کے مرحومین کی مغفرت فرما، یا میرے اللہ بحق محمد و آل محمد جو مومنین و مومنات پریشان حال ہیں مشکلات میں گرفتار ہیں ان کی پریشانی اور مشکلات کو دور فرما، یا میرے اللہ بحق محمد و آل محمد امام زمان عجل اللہ فرج و شریف کے ظہور میں تعجیل فرما، اللہم صل علی محمد و آل محمد، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. إلهي ما أنا بأول من عصاك فتبت علي وتعرض لمعروفك فجدت علي يا المضطر يا كاشفاً